रात के बचे हुए चावल से बनाए वायरल चॉकलेट केक, जिसके लिए आपको चाहिए चावल, बासी ताजा सब चलेगा। फिर आपको चाहिए एक संतरा ऑरेंज, जिसे कतल करने के बाद संतरे का सारा जूस निकाल लें। फिर आपको चाहिए चॉकलेट, आप ये चॉकलेट बिल्कुल भी यूज ना करें, कोई और डार्क चॉकलेट ले लें। फिर चॉकलेट को बॉईल करके राइस में डाल दें। फिर इसमें जाएगा कोकोआ पाउडर और लास्ट में चीनी डालें अपने टेस्ट के हिसाब से। इन सारों को मिक्स करके अच्छे से सेट करने के बाद इसके ऊपर से थोड़ा सा कोकोआ पाउडर ग्रीस कर दें। फिर फ्रीज कर दे 7 से 8 घंटे के लिए, देन इसे ट्राई करें। मैंने इसे ट्राई किया, ये बिल्कुल भी नहीं लग रहा था राइस से बना हुआ है। रेसिपी अच्छा है, आप लोग जरूर एक बार ट्राई करें।